हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके भी लैपटॉप में आवाज नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रही है, तो फिर आप क्या करेंगे। तो देखिए, आपको करना क्या है कि आपको अपने लैपटॉप को एक बार रीस्टार्ट करना है। और रीस्टार्ट कैसे करेंगे, तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे जाना है, विंडोज पे जाएंगे और यहाँ पावर पे जाएंगे। पावर पे जाएंगे तो यहाँ से रीस्टार्ट का ऑप्शन आता है, रीस्टार्ट करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको चेक कर लेना है कि आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में कोई अपडेट्स तो नहीं आया हुआ है। अगर कोई अपडेट्स आया होगा तो आप उसे अपडेट्स यहाँ विंडो अपडेट्स भी चेक कर लेंगे। तो इसको आप कैसे चेक करेंगे ये भी हम आपको बता देते हैं। तो आपको जाना है सिंपली विंडो पे जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको देख लेना है कि अपडेट्स अगर कोई आया होगा तो अपडेट्स कर देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है यहाँ पे कॉर्नर पे, यहाँ पे दिख जाता है स्पीकर का ऑप्शन। स्पीकर का ऑप्शन में देखेंगे कि इसकी जो वॉल्यूम है अगर इस तरीके से होगी, पूरी कम होगी, तो इसको फुल कर देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि फिर से आपको जाना है विंडोज में, और विंडोज में जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पे आपको टाइप करना है कंट्रोल पैनल। तो जैसे आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कंट्रोल पैनल आ जाता है। तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पे हम आपको सामने कंट्रोल पैनल तो नहीं आ रहा है, तो हमने कुछ न कुछ मिस किया है, इसीलिए यहाँ पे कंट्रोल पैनल नहीं आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे हमें टाइप करना है कंट्रोल पैनल। तो चलिए हम यहाँ पे कंट्रोल पैनल जैसे टाइप करते हैं तो हमें यहाँ पे कंट्रोल पैनल दिख जाता है। इसके बाद हमें यहाँ पे साउंड्स दिख जाता है। साउंड्स पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें दिखाया जाता है स्पीकर। स्पीकर पे आप चेक कर लेंगे कि ग्रीन कलर का ये लगा हुआ है या नहीं। अगर ग्रीन कलर का नहीं होगा, वो ये अनटिक होगा, तो इसे राइट क्लिक करके इसको ग्रीन कर दीजिएगा। इसके बाद इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपकी जो है लैपटॉप हो या कंप्यूटर है उसमें साउंड आने लगेगी। इसके बाद किसी तरह की कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।